बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं अब न्यूज और मैं हूं नाइला भट्टी। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। तांदलियावाला से रिपोर्ट मोहम्मद सलीम शेरवानी, ब्यूरो चीफ, अब न्यूज चैनल फैसलाबाद। हुकूमत के 8 बजे मार्केटें बंद करने के फैसले पर छोटे बड़े ताजरों में तशवीश की लहर है। ताजर हुकूमत के इस फैसले पर नाला हैं। रात 8 बजे मार्केटें बंद करने के हुकूमती इक़दाम पर तांदलियावाला के ताजर परेशान हैं। सदर अंजुमन ताजरान मकसूद भट्ट ने मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू की। मकसूद भट्ट ने कहा कि हुकूमत ताजरों के साथ सौतेला सलूक कर रही है। पहले कोरोना फिर लोड शेडिंग ने कारोबार मुतासिर किए। हुकूमत अब 8 बजे मार्केटें बंद करवाकर माशी कत्ल कर रही है। सदर ताजरान पाकिस्तान के फैसले के साथ खड़े हैं। मोहम्मद सलीम शेरवानी, ब्यूरो चीफ, अब न्यूज चैनल फैसलाबाद, तांदलियावाला। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट से बाखबर रहने के लिए देखते रहें अब न्यूज।